हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं सुपर ऑडियो की ओर से आज आपके लिए लेकर आया हूँ यामा का नेचुरल साउंड AV रिसीवर। मॉडल नंबर है HTR5730। देख सकते हैं आप अपनी स्क्रीन पर, ये सिल्वर कलर में मेरे पास यामा का 5.1 स्टीरियो AV रिसीवर आया है मेरे पास, और बहुत अच्छी कंडीशन है जैसे कि आप स्क्रीन पर देख ही रहे हैं, और फुल वर्किंग है। आइए इसकी स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ, उसके बाद प्ले करके दिखाऊंगा। इसके पावर ऑन एंड ऑफ के लिए देख सकते हैं पावर ऑन एंड स्टैंड बाय ऑन। एक बटन प्रेस करके स्टैंड बाय ऑन हो जाता है। ये इसका डिस्प्ले है। बाकी इसके प्रीसेट ट्यूनिंग एडिट के लिए AM FM आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं, और ये नेक्स्ट ABCD, और ये देख सकते हैं प्रीसेट ट्यूनिंग भी और मैनुअल ट्यूनिंग भी है। प्लस इस साइड, माइनस इस साइड, मेमोरी, ट्यूनिंग मोड, ऑटो और मैनुअल यहाँ से कर सकते हैं। स्टीरियो और इको साउंड के लिए इस साइड, बाकी कंट्रोल के लिए बेस एंड ट्रेबल के लिए इस साइड, माइनस यहाँ से करेंगे बेस ट्रेबल, एंड प्लस इस साइड से प्रोग्राम के लिए इस साइड। और बाकी इनपुट मोड के लिए ये इनपुट, इसमें आप CD ट्यूनर, MD CD DVD DTV Vox VCR सभी कुछ इसमें आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत लाजवाब साउंड क्वालिटी है इसके। देख सकते हैं स्पीकर B, आई थिंक डिस्प्ले में शो हो रहा होगा। स्पीकर ऑफ, स्पीकर A B और ऑफ आप यहाँ से कर सकते हैं। मैंने A में अपने दोनों स्पीकर लगाए हुए हैं। आइए कोई साउंड क्वालिटी आपको चेक कराता हूँ। पहले करेंगे सॉन्ग प्ले। ये थोड़ी वॉल्यूम अप करता हूँ। देख सकते हैं इसकी ट्रेबल, ये ट्रेबल एंड ये बेस। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया, संभालो मुझको। और इसका इको इफेक्ट दिखाता हूँ। यहाँ से साइड से आप इको इफेक्ट कर सकते हैं। हो गया ये इको, रॉक कॉन्सर्ट, डिस्को, ये गेम, 5.1 स्टीरियो, एंड ये म्यूजिक वीडियो, बाकी स्टीरियो। दिल में मेरे देख सकते हैं साउंड क्वालिटी। ये स्टीरियो, तस्वीर जैसे हो खुद पे फिदा, मैं क्यों हुआ आता है मुझे प्यार पे। मैं बहुत शानदार साउंड क्वालिटी और बेस ट्रेबल की। जैसा मैंने बताया आपको, 1 प्रेस करेंगे तो बेस, ये माइनस एंड ये प्लस कर सकते हैं, और फिर ये ट्रेबल, ये माइनस एंड ये यहाँ से प्लस कर सकते हैं। और शानदार लुकिंग डिस्प्ले है। और आइए अब इसका मैं FM भी आपको दिखा देता हूँ। FM के लिए ये CD पर है, आपको ट्यूनर पर लाना है। इनपुट प्लस इस साइड, माइनस इस साइड, बटन प्रेस करेंगे ये आ गया ट्यूनर। ये ट्यूनिंग यहाँ से आप कर सकते हैं। देख सकते हैं राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड एक्सपीरियंस दिवाली। Select Samsung TVs and get a Samsung Galaxy S23 Ultra worth rupees 1.25 lakhs and soundbar worth of rupees 60,000 free. Visit your nearest Chroma store now. TNC apply. और कोई स्टेशन लगाता हूँ गाइस, आप दबाए रख के भी स्टेशन सेव कर सकते हैं, और बाकी प्रेस करके भी। Super comfy recliner at 70% off. Now that's super. और कोई स्टेशन देखते हैं। देख सकते हैं स्टीरियो, इस साइड देख सकते हैं आप, ये मोनो के लिए, मोनो, एंड ये स्टीरियो के लिए। जो भी खाए इसका दीवाना हो जाए। बहुत शानदार इसमें स्टीरियो FM है, और देख सकते हैं 10 minutes from Big Basket now, Blinkit, Zepto and Swiggy Instamart. दिन भर थक हारने के बाद इन्हें चाहिए होता है इको, इसमें जैज, सारे इक्वलाइजर आपको, सभी इक्वलाइजर आपको इसमें मिलेंगे। आज ही घर लाइए। Visit AZ Office. और कोई स्टेशन आपको लगा के दिखाता हूँ। फुल इसकी रेंज काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, सभी स्टेशन कैच करेगा। लगाता हूँ कोई और स्टेशन, देख सकते हैं। लाल किले से किया ये प्रण, रच दी फिर एक नई कहानी, घर घर पहुंच रहा है पानी। देश के 13 करोड़ घरों में। काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी है, और डिस्प्ले के साथ बहुत नाइस लुकिंग लगता है यामा का प्रोडक्ट, और काफ़ी हैवी वेट भी है।
कंडीशन देख ही रहे हैं आप, काफ़ी न्यू कंडीशन का है। आइए अब इसकी बैक साइड और कनेक्शन मैं आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं गाइज, ये है बैक साइड। ये मैंने FM की वायर लगाई हुई थी, एक सॉकेट आता है, आप डायरेक्ट ऐसे भी लगा सकते हैं। और बाकी इस साइड से ये देख सकते हैं डिजिटल इनपुट CD, और ये DVT ये उसके ऑप्टिकल के लिए। ये देख सकते हैं 6 चैनल इनपुट के लिए फ्रंट इस साइड लगाएंगे आप, सराउंड इस साइड, सबवूफर इस साइड। और ये इनपुट में देख सकते हैं CD, मैंने CD में अपना USB प्लेयर लगाया हुआ है। और बाकी देख सकते हैं प्ले इन और MD CD, और ये रिकॉर्डिंग आउट के लिए। ये DVD आप यहाँ लगा सकते हैं, और DTV इस साइड, VAUX इस साइड, VCR इस साइड, और सबवूफर आप यहाँ अटैच करेंगे। बाकी इसकी वीडियो के लिए है, और एंटीना जैसे कि मैंने वीडियो में लगाया हुआ था, और रेडियो के एंटीना के लिए इस साइड, ग्राउंड के लिए इस साइड। बाकी ये मैंने फ्रंट में अपने 2 स्पीकर लगाए हुए हैं। यहाँ पर फ्रंट A में आप देख सकते हैं, फ्रंट B में भी 2 स्पीकर लगा सकते हैं। सेंटर के लिए ये सबवूफर के लिए, और ये सराउंड के लिए, सबवूफर एंड सराउंड इस साइड। बाकी यामा मॉडल नंबर HTR 5730, और ये इसके वोल्टेज सिलेक्टर हैं जो कि ऑलरेडी 220 वोल्ट पर ऑपरेट है। आइए अब इसका प्राइस भी मैं आपको बता देता हूँ। गाइस मैं इसे बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में देता हूँ। यामा का ये प्रोडक्ट मार्केट में वैसे तो बहुत हाई प्राइस में 10,000 12,000 हाई रेट में मिलते हैं। AV रिसीवर 10-15 हज़ार के अराउंड ही आते हैं, बट मैं इसे बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में देता हूँ। 9,000 ओनली, केवल 9,000 रुपये का ये आपको मिल जाएगा। बहुत अच्छी साउंड क्वालिटी और फुल वर्किंग है, जैसे कि मैंने आपको दिखाई, फुल वर्किंग। और इसमें इक्वलाइज़र के लिए भी आपको ये जैज़, कॉन्सर्ट हॉल, और बाकी जैज़, रॉक, कॉन्सर्ट, एंटरटेनमेंट, डिस्को, बाकी सब इसमें आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। रॉक, कॉन्सर्ट, और फुल वर्किंग है। मैंने इसमें स्टेशन भी काफ़ी आपको प्ले करके दिखाए, साथ ही USB प्लेयर भी अपना। तो जो भी भाई इंटरेस्टेड है, इसे लेना चाहते हैं, मुझे WhatsApp पर मैसेज कर सकते हैं, डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू प्रोडक्ट के साथ। थैंक यू।